राम राम। मैं रामलाल। रात को खांसी की सिरप पीकर सुबह गाड़ी चलाते हो? रुक जाओ भाई। कोरेक्स एस्कोरिल बेनेडिल में कोडाइन या एंटीहिस्टामिन होता है। ये दिमाग सुस्त कर देता है। रात को 2 ढक्कन पिए, सुबह रिएक्शन टाइम आधा। ब्रेक लगाते लगाते टक्कर हो जाएगी। ड्राइविंग मशीन चलाना मना है। करना क्या है? रात को सिरप ली तो 8 घंटे गाड़ी मत चलाओ। और 5 दिन से ज्यादा खांसी है तो सिरप बंद, डॉक्टर को दिखाओ। मैं रामलाल, फार्मासिस्ट हूँ। ये नशे के लिए नहीं, बीमारी के लिए है। डॉक्टर से पूछ कर लो, फॉलो कर लो।